प्यारे दर्शकों, आज हम सूखी खांसी के बारे में विचार करेंगे। सूखी खांसी क्या है? जिस खांसी में बलगम नहीं आता हो और आदमी जोर लगा के खांसता हो, खांस के हाँफ जाता हो, उसको सूखी खांसी कहते हैं। सूखी इसलिए कि उसमें बलगम नहीं आ रहा है। उसका एलोपैथी में तो एंटी एलर्जिक मेडिसिन से इलाज किया जाता है, कोई परमानेंट इलाज है नहीं। आयुर्वेद में पक्का इलाज है। अनार का छिलका ले करके छोटे छोटे टुकड़े कर लें, उसको कढ़ाई में भून लें, भून के हल्का ब्राउन सा हो जाए, उसके बाद उसको उतार लें और कूट पीस के पाउडर बना लें। पाउडर को मलमल के कपड़े से छान के उस पाउडर के अंदर शहद मिलाकर चाटें। मात्रा आदमी की ताकत अनुसार, बीमारी की क्षमता अनुसार तय कर लें। लगभग आधा चम्मच पाउडर 1-1.5 चम्मच शहद के साथ चाटें तो 2 या 3 दिन में सूखी खांसी ठीक हो जाएगी। ऐसा मेरा तजुर्बा है। धन्यवाद।